टॉप 5 रैंडम फैक्ट। नंबर 1, आपको जानकर हैरानी होगी कि यह चिड़िया नहीं बल्कि यूलन मैग्नोलिया नाम के पेड़ का फूल है जो चिड़िया की तरह दिखाई देता है। जी हाँ। नंबर 2, आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में फ्लेमिंगो एकमात्र ऐसा पक्षी है जो उबला हुआ पानी पी सकता है। जी हाँ। नंबर 3, क्या आपको पता है कि दुबई का मिरेकल गार्डन दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल फ्लावर गार्डन है। इसमें 5 करोड़ से ज्यादा फूल है। जी हाँ। नंबर 4, क्या आपको पता है कि दुनिया का पहला क्रेडिट कार्ड तब बनाया गया था जब एक आदमी को खाने का बिल देना था और वह पर्स घर पर भूल आया था। जी हाँ। नंबर 5, गाइज आपको किस उम्र में पता चला कि पेट्रोल को हिंदी में सीला तेल और सोडा धू कहते हैं? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।